क्या आपने सोचा हमें छींक क्यों आती है और कुछ छींक पेंडिंग क्यों रह जाती है? तो देखो होता क्या है, जब हमारे नाक में गंदे बैक्टीरिया घुस जाते हैं तो हमारे नाक के अंदर मौजूद सेंसरी नर्व्स तुरंत दिमाग को सिग्नल भेजती है और बोलती है भाई इसे जल्दी बाहर निकाल, और दिमाग तुरंत एक पावरफुल रिफ्लेक्स स्टार्ट करता है और फिर हम आचू करके छींक लेते हैं। और ये ब्लास्ट हवा को लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकालता है। कुछ छींक पेंडिंग इसलिए रह जाती है क्योंकि उस वक्त दिमाग द्वारा भेजा गया सिग्नल पूरा नहीं होता या आपके नाक में सूजन या ब्लॉकेज होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब।